एक हरे भरे जंगल में एक चिड़िया रहती थी जिसके दो नन्हे बच्चे थे। रोज वो उन्हें उड़ना सिखाती, लेकिन बच्चे पेड़ की डाल पर बैठकर डर जाते। एक दिन अचानक तेज आंधी आई, डाल हिलने लगी और दोनों बच्चे घबरा गए। माँ ने हिम्मत दिखाई और उन्हें संभाला। आंधी थमने के बाद एक बच्चा अब भी उड़ने से डर रहा था। तब माँ ने पास उड़ती तितलियों को दिखाकर कहा, अगर तितलियां उड़ सकती हैं तो तुम क्यों नहीं। बच्चे ने हिम्मत जुटाई, पंख फैलाए और पहली बार आसमान में उड़ गया। उसका भाई भी उसके पीछे उड़ चला। माँ की आंखों में खुशी चमक उठी। उस दिन दोनों बच्चों ने सीखा कि डर को हराकर ही असली उड़ान मिलती है।